Dear students, in my last video section, I have already explained you the concept of vapor pressure, and based upon the concept of that vapor pressure, we also formulated a law known as Raoult's law, which gives us a relationship between the vapor pressure of solvent and its mole fraction in solution. Today in this particular video session, we will move a step ahead to classify the liquid solutions into two types depending upon the fact whether they follow the Raoult's law or not. Hey everybody, this is Ankur Goyal and you are at the right place if you really want to unlock your brain with a key to success in chemistry. Students, in class 11 we have already studied the concept of ideal gases, and in that concept we studied that all those gases which completely follow the ideal gas equation, that is PV is equal to nRT, are said to be ideal gases. Ideal gases wo hoti hain which completely follow the ideal gas equation over the entire range of pressure and temperature. Students, similar to gases, we also classify liquid solutions into two types depending upon the fact ki whether they follow the Raoult's law over the entire concentration range or not. Yaad rakhiyega students, the solutions are classified into two types, that is ideal solutions and non-ideal solutions. Firstly, we will discuss the ideal solutions ki conditions discuss karenge, and thereafter we will also analyze ki ideal solutions just a hypothetical concept hota hai. Practically speaking, there is not even a single combination in this universe that can be made which act perfectly ideal in nature. It is never ever possible for us to make a perfectly ideal solutions. In fact, हर solution जो हम बनाते हैं, जो हम daily life में use करते हैं और interact करते हैं, वो एक non-ideal solution होती है. But first, let us discuss the meaning of ideal solutions. याद रखिएगा students, ideal solutions are those which completely follow the Raoult's law over the entire concentration range. We have already studied that according to Raoult's law, the vapor pressure of the solvent over the solution is directly proportional to the mole fraction of the solvent in the solution. और आपको ये भी याद होगा यहाँ पे proportionality को equal to में convert करने के लिए we placed a constant proportionality, PA is equal to PA naught chi A. So this was the Raoult's law, this was the expression for Raoult's law. और आइडियल सॉल्यूशंस वो सॉल्यूशंस होंगी जो इस राउल्ट्स लॉ के एक्सप्रेशन को ओवर द एंटायर कंसेंट्रेशन रेंज फॉलो करेंगी. एंटायर कंसेंट्रेशन रेंज से हमारा मतलब है कि चाहे लो कंसेंट्रेशन हो या हाई कंसेंट्रेशन हो, किसी भी कंसेंट्रेशन की सॉल्यूशन बनाई जाए, हर कंसेंट्रेशन पे अगर ये एक्सप्रेशन फॉलो हो रहा है, ये कभी डिसऑब्वे नहीं हो रहा, तो ऐसी सॉल्यूशंस आर सेट टू बी परफेक्टली आइडियल सॉल्यूशंस. बट बिसाइड्स राउल्ट्स लॉ, ये भी याद रखिएगा स्टूडेंट्स, एक आइडियल सॉल्यूशन को मैथमेटिकली तीन कंडीशंस सेटिस्फाई करनी होती हैं. So let us discuss that what are those three conditions which are needed to be followed by an ideal solution. So let us consider the case of ideal solutions first. Students, yaad rakhiyega, ideal solution ke liye the very first condition is PA is equal to PA naught chi A, yani ki Raoult's law follow honi chahiye solvent pe bhi, और इन केस अगर सॉल्यूट भी वॉलेटाइल है तो सॉल्यूट पे भी. PB इज इक्वल टू PB नॉट काई बी. सो दिस इज द वेरी फर्स्ट कंडीशन. आई होप आपको ये तो समझ में आ गई होगी राउल्ट्स लॉ फॉलो होना. सेकंड कंडीशन विच इज नीडेड टू बी फॉलोड बाय एन आइडियल सॉल्यूशन इज डेल्टा एच मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो, एंड द थर्ड कंडीशन इज डेल्टा वी मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो. अब स्टूडेंट्स, पहली कंडीशन तो आपको समझ में आ रही है, दिस इज द राउल्ट्स लॉ. डेल्टा एच मिक्सिंग एंड डेल्टा वी मिक्सिंग का मतलब समझते हैं. डेल्टा एच मिक्सिंग इंप्लाई करता है कि जब हम सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स करते हैं, तो ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ दैट मिक्सिंग एंड मेकिंग द सॉल्यूशन, द प्रोसेस शुड नाइदर बी एक्सोथर्मिक नॉर बी एंडोथर्मिक. यानी कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट की मिक्स होने से पहले जितनी एनर्जी थी, मिक्स होने के बाद भी उतनी ही एनर्जी होनी चाहिए. से आप सभी लोगों को मालूम है कि सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट के कॉम्बिनेशन से सॉल्यूशन बनती है. सो डेल्टा एच मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो से हमारा मतलब है कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट की मिक्स होने से पहले जितनी एनर्जी थी, देयर सम टोटल ऑफ एनर्जी शुड स्टिल बी सेम जब हम इन दोनों को मिक्स कर देंगे. यानी कि सॉल्यूशन को बनाने का प्रोसेस एक्सोथर्मिक या एंडोथर्मिक नहीं होना चाहिए. एंड मोर ओवर, आप बहुत सिंपल टर्म्स में ये भी कह सकते हैं कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट जितने स्टेबल पहले थे, उतने ही स्टेबल मिक्स होने के बाद भी होने चाहिए. बिकॉज याद रखिएगा स्टूडेंट्स, कोई चीज कम स्टेबल या ज्यादा स्टेबिलिटी की तरफ जाती है तभी उसकी एनर्जी में कोई इंक्रीज या डिक्रीज आता है, लेकिन अगर उसकी स्टेबिलिटी कॉन्स्टेंट है तो फिर एनर्जी भी कॉन्स्टेंट बनी रहेगी. तो एक आइडियल सोल्यूशन इज द वन ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ विच डेल्टा एच मिक्सिंग शुड रिमेन जीरो.
बट याद रखिएगा दीज आर द हाइपोथेटिकल कंडीशंस, वी आर जस्ट डिस्कसिंग दीज कंडीशंस एज एन इमेजिनरी केस, प्रैक्टिकली तो कोई ऐसी सॉल्यूशन नहीं होती जो इन्हें फॉलो करती हो, और हम इसका रीजन भी फाइंड आउट करेंगे. नाउ द थर्ड कंडीशन इज डेल्टा वी मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो. डेल्टा वी मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो इंप्लाइज की लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम फॉलो होना चाहिए, यानी कि देर शुड नाइदर बी एन एक्सपेंशन और एनी कंप्रेशन ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ सॉल्यूशन फॉर्मेशन. सॉल्यूशन को बनाते वक्त कोई एक्सपेंशन या कंप्रेशन एग्जिबिटेड नहीं होना चाहिए. इन वेरी सिंपल टर्म्स, अगर हम 2 लीटर सॉल्यूट को 2 लीटर सॉल्वेंट में मिक्स करते हैं और इन दोनों को मिक्स करने से रिजल्टिंग सॉल्यूशन 4 लीटर मिल जाती है, तो इट इंप्लाइज कि प्रोडक्ट की वॉल्यूम माइनस सम टोटल ऑफ रिएक्टेंट की वॉल्यूम 0 आएगा, और ऐसे में डेल्टा वी मिक्सिंग इज इक्वल टू 0 वाली कंडीशन एप्लीकेबल होगी. तो ये याद रखिएगा स्टूडेंट, अगर लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम फॉलो हो रहा है, यानी कि द सम टोटल ऑफ वॉल्यूम ऑफ रिएक्टेंट इज इक्वल टू द वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्ट, तो डेल्टा वी मिक्सिंग 0 है. और अगर कभी ऐसा कॉम्बिनेशन बन पाया तो ऐसे कॉम्बिनेशन को हम आइडियल सॉल्यूशन कहेंगे. नाउ दिस सीम्स टू बी क्वाइट ऑब्जर्व्ड, आप सभी लोगों को लग रहा होगा कि 2 लीटर प्लस 2 लीटर तो हमेशा 4 लीटर हो गई होगा, इसमें हाइपोथेटिकल कंडीशन वाली बात क्या हो गई. तो स्टूडेंट्स बिलीव मी, ऐसा कभी नहीं होता. कभी भी कोई प्रोसेस ऑफ सॉल्यूशन फॉर्मेशन ऐसा होता ही नहीं है जहां पे आप सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिक्स करें और लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम फॉलो हो जाए. हमेशा आप देखेंगे जब भी सॉल्यूट को सॉल्वेंट में मिक्स करा जाता है तो सॉल्यूशन के रिजल्टिंग वॉल्यूम या तो एक्सपेंडेड हो जाती है या कंप्रेस्ड हो जाती है. तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम कभी फॉलो नहीं होता, एंड इन दिस सेक्शन वी विल प्रूव इट कि क्यों फॉलो नहीं होता. बट एनीवेज, अगर कोई आइडियल सॉल्यूशन होती हाइपोथेटिकली स्पीकिंग, तो वो इन तीनों कंडीशंस को डेफिनेटली फॉलो करती. सो दीज आर द कंडीशंस फॉर आइडियल सॉल्यूशंस. बिसाइड्स दिस स्टूडेंट्स, इन्हीं आइडियल सॉल्यूशंस की एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी होती है. लेट अस डिस्कस दैट ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन. अब स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है कंडीशंस हाइपोथेटिकल हैं, आइडियल सॉल्यूशंस का कंप्लीट कंसेप्ट ही हाइपोथेटिकल है, तो ऑब्वियसली इन आइडियल सॉल्यूशंस के लिए जो हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बताएंगे वो भी हाइपोथेटिकल ही होती है. जस्ट इमेजिन कीजिए स्टूडेंट्स, लेट दिस बी अ कोऑर्डिनेट एक्सिस जिसमें हमने दोनों तरफ दो वाई एक्सिस ड्रॉ करी हैं, एंड दिस इज अ कॉमन एक्स एक्सिस. सो दीज perpendicular coordinates are representing the y-axis and this horizontal coordinate is the x-axis. Suppose y-axis पे हम plot करते हैं vapor pressure और x-axis पे plot करते हैं mole fraction of solute. Students ये भी याद रखिएगा कि ये graphical representation जो आपको explain करी जा रही है, ये एक ऐसी binary solution के लिए explain करी जा रही है जिसमें solute और solvent दोनों ही volatile होते हैं. So just imagine करिए students कि at this particular origin जब हम यहाँ पे हैं तो हमारे पास pure solvent है, एक ऐसा सॉल्वेंट जिसमें अभी हमने बिल्कुल भी सॉल्यूट नहीं मिलाया. तो अगर यहां पे हमारे पास प्योर सॉल्वेंट है तो कैन वी से कि एट दिस पॉइंट काई ए विल बी इक्वल टू 1, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट 1 होगा, एंड काई बी वुड बी इक्वल टू 0. काई बी 0 होगा क्योंकि अभी हमने बी ऐड ही नहीं करा. बट इमेजिन करो कि जैसे जैसे हम आगे मूव कर रहे हैं ग्रेजुअली वी कीप ऑन एडिंग मोर एंड मोर सॉल्यूट टू इट. हम जैसे जैसे आगे जा रहे हैं इसके अंदर सॉल्यूट मिलाते जा रहे हैं, एक ऐसा सॉल्यूट जो खुद भी वॉलेटाइल है, और सॉल्यूट मिलाते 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 जब तक हम इस ओरिजिन पे पहुंचे तो कंसिडर करिए कि हमने इतना लार्ज एक्सेस ऑफ सॉल्यूट ऐड कर दिया कि उसके सामने सॉल्वेंट बिकम्स नेग्लिजिबल. तो अगर यहां पे पहुंचते पहुंचते सॉल्यूट बहुत लार्ज एक्सेस हो चुका है तो काई बी टेंड्स टू बिकम 1 एंड काई ए टेंड्स टू बिकम 0. अब नाउ इमेजिन कीजिए कि जब यहां पे काई ए इज इक्वल टू 1 था, यानी कि प्योर सॉल्वेंट था, तो इस वक्त जो भी वेपर प्रेशर एग्जिबिटेड होगा दैट वुड बी रिप्रेजेंटेड बाय पी ए नॉट, क्योंकि यहां पे सॉल्यूट तो है नहीं, अकेला सॉल्वेंट ही सॉल्वेंट है और सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर पी ए नॉट से रिप्रेजेंट करा जाता है. लेट अस रैंडमली मार्क अ पॉइंट फॉर पी ए नॉट एट वाई एक्सिस. सो लेट दिस पॉइंट बी इंडिकेटिंग पी ए नॉट वेपर प्रेशर ऑफ प्योर सॉल्वेंट. अब कंसिडर करिए स्टूडेंट्स कि जैसे जैसे हम आगे मूव कर रहे हैं एज वी ग्रेजुअली मूव अहेड ऑन द एक्स एक्सिस, तो आगे जाने पे काई भी बढ़ता जा रहा है, तो ऑब्वियसली काई ए कम होता जा रहा होगा बिकॉज द सम टोटल ऑफ मोल फ्रैक्शन रिमेन्स 1. तो जैसे जैसे काई ए कम होता जाएगा आगे जाने पे, तो ए के कारण लगने वाला प्रेशर भी कम होता जाएगा, एंड टिल द टाइम वी रीच टू दिस पॉइंट वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट बिल्कुल नेल हो जाएगा, नलीफाइड हो जाएगा, जीरो हो जाएगा. तो स्टूडेंट्स इमेजिन कीजिए कि यहां तो ए के कारण लगने वाला प्रेशर मैक्सिमम था क्योंकि ए की अमाउंट मैक्सिमम थी, लेकिन जैसे जैसे हम आगे जाने पे बी की अमाउंट बढ़ाते जा रहे हैं तो ए की अमाउंट कम होती जा रही है, एंड विद दैट डिक्रीजिंग अमाउंट ऑफ ए, ए के कारण लगने वाला प्रेशर भी कम होता जा रहा है. तो आप देखेंगे ये पॉइंट ग्रेजुअली नीचे फॉल करता जाएगा एंड अल्टीमेटली इट विल रीच
this point. So this line corresponds to the decreasing partial pressure of A with the increase in mole fraction of a volatile solute. अब इमेजिन कीजिए स्टूडेंट्स की इस पर्टिकुलर ओरिजिन पे जहां पे हमारे पास सॉल्यूट बिल्कुल है ही नहीं, यहां पे 100% सॉल्वेंट ही सॉल्वेंट है, अभी हमने बिल्कुल सॉल्यूट नहीं ऐड करा, यहां पे बी के कारण लगने वाला प्रेशर कितना होगा? बी के कारण लगने वाला प्रेशर जीरो होगा। लेकिन जैसे जैसे हम आगे मूव कर रहे हैं, एज वी ग्रेजुअली कीप ऑन इंक्रीजिंग द मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट, तो सॉल्यूट के कारण लगने वाला प्रेशर बढ़ता चला जाएगा और टिल द टाइम वी रीच दिस पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट, यहां पे B की अमाउंट क्योंकि मैक्सिमम हो गई तो B के कारण लगने वाला प्रेशर भी मैक्सिमम हो जाएगा। तो आप देखेंगे यहां पे काई भी जीरो है तो B के कारण लगने वाला प्रेशर भी जीरो है, लेकिन आगे जाने पे जैसे जैसे काई भी बढ़ता जा रहा है तो B के कारण लगने वाला प्रेशर भी बढ़ता जा रहा है और बढ़ते बढ़ते इट रीचेस टू अ मैक्सिमम पॉइंट दैट कोरस्पॉन्ड्स टू बी नॉट। तो स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा, दिस इज जस्ट अ हाइपोथेटिकल केस दैट आई एम एक्सप्लेनिंग टू यू। ये ग्राफ एक हाइपोथेटिकल ग्राफ है, प्रैक्टिकली स्पीकिंग ऐसा कोई ग्राफ कभी होता नहीं है किसी सॉल्यूशन के लिए, क्योंकि प्रैक्टिकली स्पीकिंग ऐसी कोई सॉल्यूशंस भी नहीं होती, एंड हम इसका रीजन भी डिस्कस करेंगे, बट यू जस्ट लिसन इट वेरी केयरफुली। तो स्टूडेंट याद रखिएगा, ये लाइन तो रिप्रेजेंट कर रही है डिक्रीजिंग पार्शियल प्रेशर ऑफ ए और ये लाइन रिप्रेजेंट कर रही है इंक्रीजिंग पार्शियल प्रेशर ऑफ बी। नाउ जस्ट इमेजिन कीजिए कि अगर हम इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दें तो दिस लाइन, दिस कनेक्टिंग लाइन बिटवीन पी ए नॉट एंड पी बी नॉट, दिस गिव्स अस द टोटल प्रेशर पी ए प्लस पी बी एट डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशंस। फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, अगर हमसे कोई पूछता है कि हमें इस पर्टिकुलर कॉन्सेंट्रेशन पे टोटल प्रेशर ऑफ द मिक्सचर निकालना है, इस पर्टिकुलर कॉन्सेंट्रेशन से हमारा मतलब है कि एक ऐसी सोल्यूशन जिसमें हम यहां से यहां तक इतना काई बी एड कर चुके हैं और रिमेनिंग काई ए बचाए, एक ऐसी सोल्यूशन का पार्शियल प्रेशर ऑफ बी ये होगा, बिकॉज दिस लाइन गिव्स अस द पार्शियल प्रेशर ऑफ बी, पार्शियल प्रेशर ऑफ ए ये होगा और टोटल प्रेशर ये होगा। सो दिस लाइन इज गिविंग द टोटल प्रेशर एट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस, डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशंस। सो दिस इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन आइडियल बिहेवियर। अगर आइडियल सॉल्यूशन होती तो हमें ग्राफ में इस तरह की स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंटेशंस नजर आती, बट अनफॉर्चुनेटली देयर इज नॉट इवन अ सिंगल सॉल्यूशन व्हिच इज परफेक्टली आइडियल इन नेचर। इनफैक्ट स्टूडेंट्स याद रखिएगा, ऑल द सॉल्यूशंस दैट वी मेक आर ऑलवेज नॉन आइडियल, हर सॉल्यूशन नॉन आइडियल ही होती है, हर सॉल्यूशन इस आइडियल बिहेवियर से डिविएट करती है। नाउ लेट अस डिस्कस दोज नॉन आइडियल सॉल्यूशंस। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि अगर आइडियल सॉल्यूशंस वो होती हैं विच साइमल्टेनियसली फॉलो दीज थ्री कंडीशंस, तो ऑब्वियसली नॉन आइडियल सॉल्यूशंस वो होंगी जो इन तीनों कंडीशंस से डिसोबे करेंगी, जो राउल्ट्स लॉ भी फॉलो नहीं करेंगी, जिनमें डेल्टा एच मिक्सिंग नॉट इक्वल टू जीरो होगा और डेल्टा वी मिक्सिंग भी नॉट इक्वल टू जीरो होगा। तो अ नॉन आइडियल सॉल्यूशन इज द वन व्हिच डज नॉट फॉलो द राउल्ट्स लॉ, नाइदर डेल्टा एच मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो नॉट डेल्टा वी मिक्सिंग इज इक्वल टू जीरो। अब स्टूडेंट्स एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ये याद रखिएगा कि किसी भी फॉर्मूले में अगर इनइक्वालिटी आ जाती है, इफ इन एनी फॉर्मूला द लेफ्ट हैंड साइड इज नॉट इक्वल टू राइट हैंड साइड, तो फिर दो केसेस अराइज होते हैं। इट गिव्स राइज टू टू केसेस, अगर लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के बराबर नहीं है तो डेफिनेटली या तो लेफ्ट हैंड साइड ग्रेटर देन होगी या लेफ्ट हैंड साइड लेस देन होगी। डिपेंडिंग अपॉन दैट ये नॉन आइडियल सॉल्यूशंस भी दो टाइप की हो सकती हैं, नॉन आइडियल सॉल्यूशन शोइंग पॉजिटिव डिविएशन एंड नॉन आइडियल सॉल्यूशंस शोइंग नेगेटिव डिविएशन। सो नॉन आइडियल सॉल्यूशंस के इस इनइक्वालिटी पे बेस्ड दो केसेस डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स। द फर्स्ट वन इज नॉन आइडियल सॉल्यूशंस शोइंग पॉजिटिव डिविएशंस। याद रखिए स्टूडेंट्स, अ सॉल्यूशन शोइंग पॉजिटिव डिविएशन एग्जिबिट दीज रिलेशनशिप्स। कोई भी सॉल्यूशन जो पॉजिटिव डिविएशन एग्जिबिट करती है उसमें पी ए बिकम्स ग्रेटर देन पी ए नॉट का ए, पी बी ऑल्सो बिकम्स ग्रेटर देन पी बी नॉट का बी, डेल्टा एच मिक्सिंग बिकम्स ग्रेटर देन जीरो एंड इवन डेल्टा वी मिक्सिंग बिकम्स ग्रेटर देन जीरो। नाउ वी नीड टू फाइंड आउट द कॉज बिहाइंड इट कि आइडियल सॉल्यूशन में तो ये सारी इक्वालिटीज थी, आइडियल सॉल्यूशन में तो इन सारे फॉर्मूलेज में इक्वल टू का साइन था, तो नॉन आइडियल सॉल्यूशन विद पॉजिटिव डिविएशन में ये सारी टर्म्स ग्रेटर क्यों हो गई? व्हाई द लेफ्ट हैंड साइड बिकम्स ग्रेटर देन द राइट हैंड साइड? तो स्टूडेंट्स अब इसका कॉज समझिए। नाउ दिस इज द मेन कॉन्सेप्ट दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस, इसी पे बेस्ड आपको सारा आइडियल और नॉन आइडियल का केस समझ में आएगा। तो कंसिडर करिए स्टूडेंट्स, सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट के कॉम्बिनेशन से सॉल्यूशन बनती है। नाउ वी नो कि हम सॉल्वेंट को ए से रिप्रेजेंट करते हैं,
तो जस्ट इमेजिन कीजिए, जब सॉल्वेंट अकेला प्रेजेंट था अपने कंटेनर में, जब तक हमने उसके अंदर कोई सॉल्यूट मिक्स नहीं करा था, तब तक उसके अंदर ए और ए के मॉलिक्यूल्स आपस में इंटरैक्टेड थे, आपस में बॉन्ड बना रहे थे, और जब तक सॉल्यूट अकेला प्रेजेंट था अपने कंटेनर में, टिल द टाइम हमने सॉल्यूट को सॉल्वेंट में मिक्स नहीं करा था, तो उसके अंदर बी और बी आपस में इंटरैक्ट कर रहे थे। लेकिन इमेजिन करो कि जब हमने सॉल्यूट को सॉल्वेंट में ऐड करा होगा, दोनों को मिक्स करा होगा, तो ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ दैट मिक्सिंग ए ए इंटरैक्शंस ब्रेक हुए होंगे, बी बी इंटरैक्शंस ब्रेक हुए होंगे, और नए ए बी इंटरैक्शंस बने होंगे। यू ऑलरेडी नो दैट ड्यूरिंग एनी कॉम्बिनेशन द ओल्ड बॉन्ड्स आर ब्रोकन एंड द न्यू बॉन्ड्स आर फॉर्म्ड। तो सॉल्यूशन बनाने के प्रोसेस में भी यही होता है स्टूडेंट, कि सॉल्वेंट के सॉल्वेंट से इंटरैक्शन ब्रेक होते हैं, सॉल्यूट के सॉल्यूट से इंटरैक्शन ब्रेक होते हैं, और तब जाके सॉल्यूट और सॉल्वेंट के नए इंटरैक्शंस बनते हैं। तो जब तक सॉल्वेंट अकेला प्रेजेंट था, तब तक ए ए इंटरैक्शन बने हुए थे उसके अंदर, जब तक सॉल्यूट भी अकेला प्रेजेंट था, तब तक बी बी इंटरैक्शंस बन रहे थे उसके अंदर। लेकिन जब हमने सॉल्यूट को सॉल्वेंट में मिक्स कर दिया, तो पुराने इंटरैक्शंस ब्रेक हो गए और नए ए बी इंटरैक्शंस फॉर्म हुए। अब हमें यह फाइंड आउट करना है कि दीज न्यू ए बी इंटरैक्शंस are more stronger than the previous AA or BB interactions or they are weaker than the previous interactions. Ab just imagine kijiye students ki if these new AB interactions are weaker than the previous AA and the BB interactions, imagine karo ki agar hamare naye solute aur solvent ke beech mein banne wale interactions are on an average weaker than the AA and the BB interactions, to in such a case where the new AB interactions becomes weaker, एक ऐसा केस जहां पे सॉल्यूट और सॉल्वेंट के इंटरैक्शंस वीकर हैं, वहां पे सॉल्यूट और सॉल्वेंट एक दूसरे को ज्यादा स्ट्रांगली होल्ड नहीं करेंगे, और अगर इमेजिन करो कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच में ये इंटरैक्शंस वीकर हैं और दोनों ने एक दूसरे को होल्ड नहीं करा, तो कंसिडर करिए स्टूडेंट कि जब ऐसी सॉल्यूशन को इवेपोरेशन के लिए रखा जाएगा, तो ऐसी सॉल्यूशन में से ए भी जल्दी वेपराइज हो जाएगा और बी भी जल्दी वेपराइज हो जाएगा, क्योंकि ये बॉन्ड वीकर हैं, जल्दी टूट जाएंगे। इससे तो बेटर है कि जब सॉल्यूट अकेला प्रेजेंट है तो वो उतना इजीली वेपराइज नहीं हो रहा होगा, सॉल्वेंट भी जब अकेला प्रेजेंट था तो वो भी उतना इजीली वेपराइज नहीं हो रहा होगा, लेकिन एक दूसरे के साथ मिक्स होने के बाद वो और जल्दी जल्दी वेपराइज होने लगे, बिकॉज द ए बी इंटरेक्शन बिकम्स वीकर। और जब भी ए बी इंटरेक्शन वीकर हो जाते हैं और ए और बी दोनों और जल्दी जल्दी वेपराइज होने लगते हैं, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए बी ग्रेटर हो जाता है और पार्शियल प्रेशर ऑफ बी भी ग्रेटर हो जाता है, बिकॉज ए के भी ज्यादा वेपर्स बनेंगे और बी के भी ज्यादा वेपर्स बनेंगे, तो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए और बी दोनों ही ग्रेटर हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा, ये इक्वालिटी ग्रेटर देन में इसलिए कन्वर्ट हो गई क्योंकि द न्यू ए बी इंटरैक्शन बिकम्स वीकर देन द प्रीवियस ए और द बी बी इंटरैक्शन। तो आई होप आपको पॉजिटिव डिविएशन का कॉज तो समझ में आ गया, हर वो कॉम्बिनेशन पॉजिटिव डिविएशन एग्जिबिट करेगा जहां पे द न्यू ए बी इंटरैक्शन विल बिकम वीकर देन द प्रीवियस ए ए एंड द बी बी इंटरैक्शंस। नाउ ऑन द सेम ग्राउंड्स लेट अस कंसीडर कि व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दीज टू बिकमिंग ग्रेटर, डेल्टा एच मिक्सिंग और डेल्टा वी मिक्सिंग के ग्रेटर होने का रीजन क्या है। सो दिस ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन द सेम रीजन स्टूडेंट्स। इमेजिन कीजिए कि ए बी इंटरैक्शन वीकर हैं और पुराने इंटरैक्शन स्ट्रॉन्गर थे, तो अगर पुराने इंटरैक्शन स्ट्रॉन्गर थे तो पहले सिस्टम मोर स्टेबल था और बाद में न्यू ए बी इंटरैक्शन वीकर हो गए तो सिस्टम लेस स्टेबल हो गया। एंड वी ऑल नो कि एनर्जी एंड स्टेबिलिटी आर इनवर्सली रिलेटेड, अगर पहले स्ट्रॉन्गर इंटरैक्शन थे, पहले सिस्टम मोर स्टेबल था, तो पहले सिस्टम लेस एनर्जी पे था, बाद में इंटरैक्शन वीकर होने की वजह से सिस्टम लेस स्टेबल हो गया तो हाई एनर्जी पे शिफ्ट हो गया। एंड वी नो कि हाई एनर्जी माइनस लो एनर्जी का डिफरेंस पॉजिटिव आएगा। सो स्टूडेंट्स डेल्टा एच मिक्सिंग ग्रेटर देन जीरो भी उस केस में हो जाता है जहां पे न्यू ए बी इंटरैक्शन वीकर हो जाते हैं, क्योंकि नए ए बी इंटरैक्शन के वीकर होने से सॉल्यूशन अनस्टेबल हो जाती है और हायर एनर्जी पे शिफ्ट हो जाती है। ऐसे में सॉल्यूशन की हायर एनर्जी माइनस इंडिविजुअल कॉम्पोनेंट्स की लो एनर्जी का डिफरेंस दैट कम्स आउट टू बी ग्रेटर देन जीरो, दैट कम्स आउट टू बी पॉजिटिव। और याद रखिएगा स्टूडेंट्स, हर वो प्रोसेस जिसमें डेल्टा एच मिक्सिंग ग्रेटर देन जीरो यानी कि डेल्टा एच पॉजिटिव हो जाता है, ऐसे प्रोसेस को एंडोथर्मिक प्रोसेस बोला जाता है, यानी कि ऐसी सॉल्यूशंस को बनाते वक्त एनर्जी एब्जॉर्ब्ड होगी। सो आई होप आपको ये दूसरा केस भी क्लियर है। नाउ स्टूडेंट सेम रीजन है इसके ग्रेटर देन जीरो हो जाने का भी। तो जस्ट इमेजिन कीजिए स्टूडेंट्स कि ए ने ए को बहुत स्ट्रांगली होल्ड कर रखा था, बी ने बी को भी बहुत स्ट्रांगली होल्ड कर रखा था, लेकिन ए बी इंटरेक्शन वीकर होने की वजह से ए और बी के बीच में लूज पैकिंग हो गई। जैसे ही हमने ए के अंदर बी मिक्स करा तो उसके बीच में लूज पैकिंग हो गई और उस लूज पैकिंग की वजह से वॉल्यूम में एक एक्सपेंशन एग्जिबिटेड हुई। एंड बिकॉज ऑफ दैट एक्सपेंशन इन वॉल्यूम
प्रोडक्ट की वॉल्यूम ग्रेटर हो गई और प्रोडक्ट की वॉल्यूम ग्रेटर होने की वजह से डेल्टा वी मिक्सिंग ग्रेटर देन जीरो हो गया। तो स्टूडेंट्स याद रखिएगा, इन तीनों के ग्रेटर होने के पीछे सेम कॉज है, पॉजिटिव डिविएशन हर वो सॉल्यूशन एग्जिबिट करेगी जहां पे द न्यू ए बी इंटरैक्शन बिकम्स वीकर देन द प्रीवियस ए ए एंड द बी बी इंटरैक्शन। सो दिस इज द कॉज ऑफ पॉजिटिव डिविएशन। अब स्टूडेंट्स इसका ग्राफिकल वेरिएशन डिस्कस करते हैं। This was the graphical representation of ideal solution, जहाँ पे ये सारी terms equal to थी, लेकिन just imagine कीजिए कि if PA becomes greater than PA not का ये and PB becomes greater than PB not का IB, अगर AB interaction weaker है और AB ज़्यादा vaporize होगा और BB ज़्यादा vaporize होगा, तो partial pressure of AB greater हो जाएगा और partial pressure of BB greater हो जाएगा, जिसकी वजह से total pressure भी greater हो जाएगा। सो ये रेड वाली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, दे आर द रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ सॉल्यूशन शोइंग पॉजिटिव डिविएशन। ये ब्लैक वाली डॉटेड लाइंस आइडियल बिहेवियर को रिप्रेजेंट कर रही हैं, जिसमें स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिले हमें, लेकिन इन केस ऑफ पॉजिटिव डिविएशन पार्शियल प्रेशर ऑफ ए के कॉरस्पॉन्डिंग लाइन भी ऊपर की तरफ बल्ज हो जाएगी, पार्शियल प्रेशर ऑफ बी के कॉरस्पॉन्डिंग लाइन भी ऊपर की तरफ बल्ज हो जाएगी, जिसकी वजह से टोटल प्रेशर भी ग्रेटर हो जाएगा। अब नाउ स्टूडेंट, इस पॉजिटिव डिविएशन का एक एग्जाम्पल भी याद रखिए, अ सॉल्यूशन ऑफ वाटर प्लस इथेनॉल is an example of positive deviation. Water water के साथ ज़्यादा stronger interactions बनाता है, ethanol भी ethanol के साथ originally ज़्यादा stronger hydrogen bonds बना रहा होता है, लेकिन जब आप ethanol और water को mix कर देते हैं तो the new AB interaction becomes weaker, जिसकी वजह से ये combination positive deviation exhibit करने लगता है। Now let us discuss the cause behind the negative deviation. दूसरी solutions होती हैं students, the solution showing negative deviations. एंड नेगेटिव डिविएशन सारे केसेस एंड कॉन्सिक्वेंसेज अपोजिट हो जाते हैं। अ नेगेटिव डिविएशन इज अ वन इन विच ऑल दीज इक्वालिटीज बिकम्स लेस देन पी ए इज लेस देन पी ए नॉट का ए, पी बी इज ऑल्सो लेस देन पी बी नॉट का बी, डेल्टा एच मिक्सिंग लेस देन जीरो हो जाता है और डेल्टा वी मिक्सिंग भी लेस देन जीरो हो जाता है। अब नाउ अगेन हम इसका कॉज डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स, तो द कॉज इज अगेन अपोजिट इन नेचर। स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया कि इन पॉजिटिव डिविएशन, पॉजिटिव डिविएशंस तब एग्जिबिटेड होती हैं जब ए बी इंटरैक्शन बिकम्स वीकर देन द ए ए एंड द बी बी इंटरैक्शंस। बट स्टूडेंट्स कई बार ऐसा भी हो सकता है कि ए ए के साथ बहुत वीकर इंटरैक्शन बना रहा था, बी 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 के साथ बहुत वीकर इंटरैक्शन बना रहा था। तो इमेजिन कीजिए कि सॉल्वेंट और सॉल्यूट के मिक्स होने से पहले द ए ए एंड द बी बी इंटरैक्शन वर वेरी वीक, बहुत वीक इंटरैक्शंस थे इनके, लेकिन जब हमने ए को बी में मिक्स करा तो द न्यू सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरैक्शन बिकम्स मच स्ट्रॉन्गर। सो जस्ट इमेजिन कीजिए स्टूडेंट्स कि अगर ए ए को बहुत वीकली होल्ड कर रहा था, बी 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 को बहुत वीकली होल्ड कर रहा था, लेकिन ए और बी एक दूसरे के साथ मिक्स होने के बाद इतने स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाने लगे, सो दैट ए ने बी को इतना टाइटली होल्ड कर लिया कि ऐसी सॉल्यूशन में से ना ए बी को इवेपोरेट होने देगा और ना बी ए को इवेपोरेट होने देगा। तो ए भी कम वेपराइज होगा और बी भी कम वेपराइज होगा बिकॉज ऑफ द स्ट्रॉन्गर इंटरैक्शन, और जब दोनों ही कम वेपराइज होंगे तो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए बी लेस देन हो जाएगा और पार्शियल प्रेशर ऑफ बी भी लेस देन हो जाएगा। तो देखा आपने स्टूडेंट्स, नेगेटिव डिविएशन का कॉज और कॉन्सिक्वेंसेस सब अपोजिट होते हैं एज कम्पेयर टू द पॉजिटिव डिविएशन। पॉजिटिव डिविएशन तब एग्जिबिट होती थी व्हेन द ए बी इंटरैक्शन बिकम्स वीकर देन द प्रीवियस इंटरैक्शंस, और नेगेटिव डिविएशन तब एग्जिबिटेड होती है व्हेन द न्यू ए बी इंटरैक्शंस बिकम्स स्ट्रॉन्गर देन द प्रीवियस ए ए और द बी बी इंटरैक्शंस। अब ये तो रीजन था पी ए और पी बी के लेस हो जाने का। स्टूडेंट्स लेट अस फाइंड आउट द रीजन बिहाइंड डेल्टा एच मिक्सिंग एंड डेल्टा वी मिक्सिंग बिकमिंग लेस देन जीरो। अब डेल्टा एच मिक्सिंग का केस भी इसी कॉज पे डिपेंड करता है स्टूडेंट्स। इमेजिन कीजिए कि द प्रीवियस ए ए एंड द बी बी इंटरैक्शंस वर वीकर, तो जब पुराने इंटरैक्शंस वीकर थे तो सिस्टम पहले लेस स्टेबल था, बट बाद में ए बी इंटरैक्शन स्ट्रॉन्गर हो गए तो सिस्टम अटेन्स मोर स्टेबिलिटी, एंड वी नो कि स्टेबिलिटी एंड एनर्जी आर इनवर्सली रिलेटेड टू ईच अदर। तो सिस्टम पहले लेस स्टेबल था तो इंडिविजुअल कॉम्पोनेंट्स वर एट हायर एनर्जी, इंडिविजुअल कॉम्पोनेंट्स हाई एनर्जी पे थे, लेकिन जब हमने सॉल्यूट सॉल्वेंट को मिक्स करके सॉल्यूशन फॉर्म कर दी तो सॉल्यूशन कम्स डाउन टू लो एनर्जी स्टेट। और जब भी कोई चीज हायर एनर्जी से लोअर एनर्जी की तरफ शिफ्ट होती है, इट इंप्लाइज द प्रोसेस इज एक्सोथर्मिक, एक्सेस अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हो जाती है। ऐसे में जब हम सॉल्यूशन की एनर्जी माइनस इंडिविजुअल कंपोनेंट की एनर्जी करेंगे तो लो माइनस हाई करने पे डेल्टा एच लेस देन जीरो आएगा, डेल्टा एच नेगेटिव आएगा। तो ऑल सच रिएक्शंस वेयर डेल्टा एच मिक्सिंग इज लेस देन जीरो, डेल्टा एच मिक्सिंग बिकम्स नेगेटिव, आर सेड टू बी एक्सोथर्मिक प्रोसेस। तो याद रखिएगा स्टूडेंट्स, नेगेटिव डिविएशंस वाली सॉल्यूशंस जब भी बनाई जाती हैं तो एक्सेस हीट रिलीज होती है।
अब सिमिलरली फाइंड आउट करते हैं डेल्टा वी मिक्सिंग लेस देन जीरो क्यों हो गया। डेल्टा वी मिक्सिंग लेस देन जीरो के लिए स्टूडेंट्स इमेजिन कीजिए कि ए ए के बीच में बहुत लूज पैकिंग थी, बहुत ज्यादा कॉम्पैक्टली होल्ड नहीं कर रखा था दोनों ने। सिमिलरली बी और बी के बीच में भी लूज पैकिंग थी, बट वेन वी मिक्सड ए एंड बी टूगेदर तो ए और बी के बीच में द न्यू ए बी इंटरेक्शन बिकम सो स्ट्रॉन्ग, इतना कॉम्पैक्ट और क्लोज पैकिंग हो गई कि चीजें पास पास आ गई। और जब कॉम्पोनेंट्स पास पास आके क्लोजली और कॉम्पैक्टली पैक्ड हो जाते हैं तो वॉल्यूम में कंप्रेशन एग्जिबिटेड होता है, द वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन बिकम्स लेस देन द वॉल्यूम ऑफ द इंडिविजुअल कॉम्पोनेंट। और जब वॉल्यूम ऑफ फाइनल सॉल्यूशन लेस हो जाएगी तो प्रोडक्ट की वॉल्यूम में से रिएक्टेंट की वॉल्यूम माइनस करेंगे, तो दैट वुड मेक डेल्टा वी लेस देन जीरो। तो डेल्टा वी मिक्सिंग लेस देन जीरो भी इसी रीजन की वजह से होता है। स्टूडेंट्स ये याद रखिएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि ये इनइक्वालिटी तीनों फॉर्मूलेज में अलग अलग पैटर्न एग्जिबिट करे। अगर इस पहले एक्सप्रेशन में राउल्ट्स लॉ में ये फॉर्मूला लेस देन हो गया है तो सभी में लेस देन हो जाएगा, और अगर यहां ग्रेटर हो गया तो इनमें भी ग्रेटर हो जाएगा। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, दीज आर द सेकेंडरी कंडीशंस, दिस इज द प्राइमरी कंडीशन। जो वेरिएशन इसमें आएगा वही वेरिएशन इनमें भी आएगा, और कॉज तीनों का एक ही होता है। पॉजिटिव डिविएशन तब एग्जिबिट होती है व्हेन द ए बी इंटरेक्शन बिकम्स वीकर देन द प्रीवियस इंटरेक्शंस, और नेगेटिव डिविएशन तब एग्जिबिट होती है व्हेन द न्यू ए बी इंटरेक्शन बिकम्स स्ट्रॉन्गर देन द प्रीवियस इंटरेक्शंस। अब नाउ स्टूडेंट्स लेट अस डिस्कस द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस नेगेटिव डिविएशन। नेगेटिव डिविएशन में जिस तरह से पॉजिटिव डिविएशन में हम लोगों ने देखा कि आइडियल के कंपैरिजन में हर प्रेशर पहले से बल्ज्ड हो जाता है और बढ़ जाता है बिकॉज कंपोनेंट्स और ज्यादा वोलेटाइल हो जाती हैं, बिल्कुल उसी तरह से नेगेटिव डिविएशन में हर प्रेशर पहले से कम हो जाएगा बिकॉज व्हेन द ए बी इंटरेक्शन बिकम्स वेरी स्ट्रॉन्ग तो ए बी कम इवेपोरेट हो पाता है और बी भी कम इवेपोरेट हो पाता है, जिसकी वजह से पार्शियल प्रेशर ऑफ ए बी डिक्रीज हो जाता है और पार्शियल प्रेशर ऑफ बी भी डिक्रीज हो जाता है। तो आप देखेंगे इनकेस ऑफ नेगेटिव डिविएशन ये सारी लाइंस नीचे की तरफ सप्रेस्ड हो जाएंगी एज कंपेयर टू द आइडियल बिहेवियर। ये ब्लैक वाला डॉटेड बिहेवियर आइडियल का बिहेवियर है स्टूडेंट्स, और इसके कंपैरिजन में यू विल सी कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ए भी डिक्रीज्ड हो जाएगा, इट वुड बी सप्रेस्ड, पार्शियल प्रेशर ऑफ बी भी सप्रेस्ड हो जाएगा, जिसकी वजह से टोटल प्रेशर भी सप्रेस्ड हो जाएगा। सो दिस इज द वेरिएशन एग्जिबिटेड बाय नेगेटिव डिविएशन। सो स्टूडेंट्स ये तीनों ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस आपको याद रखनी है। आइडियल सॉल्यूशंस के ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में स्ट्रेट लाइंस रिप्रेजेंटेड होती हैं, पॉजिटिव डिविएशन में ये सारे ग्राफ ऊपर की तरफ बल्ज्ड हो जाते हैं बिकॉज ऑफ द इंक्रीज्ड प्रेशर, और नेगेटिव डिविएशन में ये सारे ग्राफ नीचे की तरफ सप्रेस्ड हो जाते हैं बिकॉज ऑफ द डिक्रीज्ड प्रेशर। नाउ लेट्स डिस्कस द एग्जांपल ऑफ नेगेटिव डिविएशन। स्टूडेंट्स याद रखिएगा जिस तरह से वाटर और इथेनॉल एक पॉजिटिव डिविएशन का एग्जाम्पल है, बिल्कुल उसी तरह से वाटर एंड नाइट्रिक एसिड, वाटर प्लस HNO3 का कॉम्बिनेशन इज एन एग्जाम्पल ऑफ नेगेटिव डिविएशन। वाटर वाटर के साथ रिलेटिवली वीकर इंटरेक्शन फॉर्म करता है, HNO3 भी HNO3 के साथ वीकर इंटरेक्शन फॉर्म कर रहा था, लेकिन जब हमने वाटर को HNO3 के साथ मिलाया तो द न्यू AB इंटरेक्शन बिकम्स मच स्ट्रॉन्गर, जिसकी वजह से एक नेगेटिव डिविएशन एग्जिबिटेड हुई। सो स्टूडेंट्स दीज वर द टू टाइप्स ऑफ सॉल्यूशंस डिपेंडिंग अपॉन द काइंड ऑफ डिविएशंस दे आर एग्जिबिटिंग, द नॉन आइडियल सॉल्यूशन शोइंग नेगेटिव डिविएशन एंड द नॉन आइडियल सॉल्यूशन शोइंग पॉजिटिव डिविएशन। अब नाउ व्हेन वी नो द कॉज बिहाइंड द नेगेटिव एंड पॉजिटिव डिविएशन, स्टूडेंट्स एक बार फिर से ध्यान दीजिए, नेगेटिव डिविएशन तब एग्जिबिटेड होती है व्हेन द ए बी इंटरेक्शन बिकम्स स्ट्रॉन्गर, और पॉजिटिव डिविएशन तब एग्जिबिटेड होती है व्हेन द ए बी इंटरेक्शन बिकम्स वीकर। तो सोचिए कि आइडियल बिहेवियर कब आता, ऐसा कब होता है जब इन फॉर्मुलेज में सारे इक्वल टू के साइन लगे होते, ये रिलेशनशिप लेस देन या ग्रेटर देन ना होके इक्वल टू होती, वो तब होता व्हेन द न्यू ए बी इंटरेक्शन रिमेन इक्वली स्ट्रॉन्गर एज द ए ए एंड द बी बी इंटरेक्शन। जितने स्ट्रॉन्गर ए ए के और बी बी के इंटरेक्शन होते, अगर एग्जैक्टली उतने ही स्ट्रॉन्गर नए ए बी इंटरेक्शन भी होते तो बिहेवियर आइडियल होता और ऐसे में आइडियल सॉल्यूशन बनती। बट यू कैन इमेजिन दैट स्टूडेंट कि दैट वुड नेवर बी पॉसिबल, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि ए ए के साथ जितने स्ट्रॉन्गर इंटरेक्शन बना रहा है ए किसी भी दूसरे सॉल्यूट के साथ एग्जैक्टली उतने ही स्ट्रॉन्गर इंटरेक्शन बना ले। फॉर एग्जाम्पल आप इमेजिन कीजिए कि वाटर वाटर के साथ जितने स्ट्रॉन्गर हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, ये कभी भी पॉसिबल नहीं है कि वाटर एग्जैक्टली उतने ही स्ट्रॉन्गर बॉन्ड किसी भी दूसरे मॉलिक्यूल के साथ बना ले, बिकॉज एवरी अदर मॉलिक्यूल इज मेड अप ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स विद डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज, हर मॉलिक्यूल की अपनी पोलैरिटी होती है डिपेंडिंग अपॉन द चार्ज सेपरेशन एंड दैट, सो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के बीच में डिफरेंट इंटरेक्शन होते ही हैं। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि द ए बी इंटरेक्शन रिमेन एग्जैक्टली सिमिलर टू द ए ए और द बी बी इंटरेक्शन, एंड दैट्स वाई आइडियल केसेस आर जस्ट हाइपोथेटिकल, आइडियल सॉल्यूशंस कभी भी एग्जिस्ट नहीं करती। बट माइंडेड स्टूडेंट्स देयर आर सर्टेन कॉम्बिनेशंस विच डिविएट सो नेग्लिजिबली दैट दे टेंड्स टू रिमेन आइडियल। ऑल्दो वी आर नॉट एबल टू फॉर्म अ परफेक्टली आइडियल सॉल्यूशन, बट देयर कैन बी सर्टेन कॉम्बिनेशंस विच टेंड्स टू बिहेव आइडियली।
कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन हैं स्टूडेंट्स जिनमें डिविएशन बहुत कम देखी गई है, जिनका बिहेवियर नियरली आइडियल होता है, और उनके ही एग्जांपल्स आइडियल सॉल्यूशंस के एग्जांपल्स में आपको याद रखने होते हैं। सो जस्ट रिमेंबर, अगर हमसे आइडियल सॉल्यूशंस के एग्जांपल पूछे जाएं तो द टू वेरी इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स ऑफ नियरली आइडियल सॉल्यूशंस आर बेंजीन एंड टोलुइन, एंड द सेकेंड एग्जाम्पल इज एनहेक्सेन एंड एनहेप्टेन। तो एनहेक्सेन एनहेप्टेन का मिक्सचर और बेंजीन और टोलुइन का मिक्सचर परफेक्टली आइडियल तो स्टूडेंट्स ये भी नहीं है, स्टिल ये बहुत कम डिविएशन शो करने की वजह से नियरली आइडियल बिहेवियर एग्जिबिट करते हैं। सो आई होप स्टूडेंट्स दिस टॉपिक इज एंटायरली क्लियर टू यू। इन आवर नेक्स्ट वीडियो सेशन वी विल प्रोसीड विद अनदर इंपॉर्टेंट टॉपिक रिलेटेड टू दिस चैप्टर। टिल देन हैव अ गुड डे। थैंक यू।